ये सुल्तान हम बोलो बदले। हमें एक बात समझ में नहीं आई, बल्लू यार भी घर से बाहर निकलो, टोचन किंग भी घर से बाहर निकलो, मगर दिलों की धड़कन नहीं निकलो बाहर घर से। बता अरे भैया आराम से बताओ, तुम जानत नहीं दिलों की धड़कन खो। बहुत स्वराज हमारा का बिगाड़ ले। अरे गदड़ी बेटा, अबे ओके तो आवाज सुन ले तो गाना फट जाए। ले स्वराज की आवाज और सुन लो। आप क्या डरे हुए हैं ये बताइए, आप डरे हुए हैं परिवार के साथ? पूरा परिवार डरा हुआ है यार, मौत से किसको डर नहीं लगता। मेरे को जिंदगी में सिर्फ एक ही चीज से डर लगता था, मौत से।